الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فان مع العسر يسرا فاذا وقال الله تعالى في مقام اخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللہ رب العزت جب اس دنیا کو ڈیفائن کرتے ہیں تو دیٹ ڈیفینیشن از ویری ڈفرنٹ فرام دی ڈیفینیشن دیٹ وی سی اراؤنڈ آور سیلفز ٹوڈے اور شاید اس ڈیفینیشن کے ٹھیک نہ ہونے کی وجہ سے نہ صرف یہ کہ ایک مسلمان کے پرسپیکٹو سے ہمیں دنیا کی سمجھ نہیں آتی بلکہ ہمیں دنیا بہت مشکل بھی لگتی ہے اس زندگی جس کو ہم گزار رہے ہیں اس کے اندر ارد گرد ہر طرف ایک نیگیٹیوٹی چھائی ہوئی ہے کسی شخص سے بھی وہ کسی بھی ایج گروپ سے ہے وہ کسی بھی سوشو اکنامک اسٹیٹس سے بلانگ کرتا ہے اگر آپ اسے پوچھو نا زندگی کیسے گزر رہی ہے تو دل سے یہ کہنا کہ اللہ کا بہت کرم ہے اللہ رب العزت couldn't have made it better for me بڑا مشکل ہو گیا اچھا اس کی ایک وجہ جیسے میں کہتا ہوں نا کہ ہماری ریلیشن شپس میں کسی بھی دو بندوں کی آپس میں ریلیشن شپ میں ایک دوسرے سے ایکسپیکٹیشن ہے کیا اس ایکسپیکٹیشن کے کلیئر ہونے اور پھر اس کے مطابق کسی دوسرے کو جج کرنا وہ بہت ضروری ہے سم ٹائمز کیا ہے کہ میں کسی دوسرے شخص سے پریشان ہوں لیکن اس شخص کو پتہ ہی نہیں کہ میں اسے چاہتا کیا ہوں لائک ابھی ایک میرا دوست ہے ریسنٹلی وہ مجھ سے مشورہ کر رہا تھا کہ آئی وانٹ ٹو میری تو میں اپنے اسپاؤس میں کیا دیکھوں what is it that I should talk to her about کہ میں اسے شادی کرنا بھی چاہتا ہوں کہ نہیں چاہتا سو میں نے کہا سب سے پہلے اپنا دماغ کلیئر ہونا چاہیے what do you want اور اگر خود ہی نہیں کلیئر then obviously you don't even know کہ what I am looking into somebody تو وہ بہت ضروری ہے کہ تمہارے ذہن میں ایک آئیڈیل اسپاؤس وہ کیا ہے وہ کس قسم کا ہوگا اس آئیڈیل اسپاؤس کی سوچ فکر کیا ہوگی اس آئیڈیل اسپاؤس کی دنیا کے بارے میں پرسپشن کیا ہے جو تمہارا کیونکہ مسلمان پوچھ رہا ہے جو تمہارا دین اور دنیا کا بیلنس ہے وہ اس کے ذہن میں وہ بیلنس ہے کہ نہیں اینڈ دین یو اسٹارٹ ٹو سی کہ وہ فٹنگ ہو رہا ہے کہ نہیں تو میری ذاتی زندگی کے اعتبار سے ون آف دا پرابلمز دیٹ از بیکمنگ مور اینڈ مور پریولنٹ اچھا وہ کفار میں ہونا تو اٹس لائک کامن پلیس وائی بیکاز وہ اللہ کو مانتے ہی نہیں ہے وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو مانتے ہی نہیں ہے اور ان کی ساری زندگی وہ صرف اسی دنیا پہ فوکس کیے بیٹھی ہے لیکن ہم جیسے لوگ جو اللہ کو مانتے ہیں آخرت پہ یقین رکھتے ہیں ان کے لیے بھی ایگزیکٹلی وہی پرسپشن ہونا تو یہ بڑی گڑبڑ ہے یہ بڑی گڑبڑ ہے اور اللہ رب العزت پورے قرآن میں اگر آپ قرآن کو انسٹرکشنز کے مینول کے طور پر دیکھو تو اللہ تعالیٰ احکامات کے سینس میں بہت ریئرلی حکم دے رہے ہیں یعنی کہ وہ نا اف یو گوئنگ ٹو نمبرز تو کہتے ہیں لیس دین 10% آف دا قرآن از احکامات باقی سب کیا ہے بہت کم جا کے اللہ رب العزت یہ حکم دے رہے ہیں کہ یہ کرو یا یہ نہ کرو کیونکہ جو کرنا ہے وہ بھی اور جو نہیں کرنا جس سے رکنا ہے وہ بھی از گوئنگ ٹو بی کامن سینس if you are able to develop something جو باقی 90% قرآن کر رہا ہے وہ باقی سارا کا سارا قرآن جو ہے وہ میرے مائنڈ سیٹ کو ٹھیک کر رہا ہے وہ میری دیکھنے کی نظر کو ٹھیک کر رہا ہے وہ میری سوچنے کی سمجھنے کی صلاحیت کو وہ الائن کر رہا ہے اس چیز سے جس کے لیے اللہ رب العزت نے مجھے دنیا میں بھیجا ہے تو اس کے لیے ون تھنگ دیٹ اف یو لک ایٹ نبی علیہ السلام انٹائر لائف اینڈ یو لک ایٹ دا وے ا لائف از سپوز ٹو بی پرسیوڈ بائی اے مسلم تو ایک طرف ضرور اللہ رب العزت نے یہ کہا کہ امتحان ہے لیکن مزے کے لیے ہے ہی نہیں دنیا اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ڈالا ہی امتحان کے لیے اور ایک مائنڈ سیٹ بھی دیا کہ وہ مائنڈ سیٹ بھی ہونا چاہیے کہ میں امتحان پورا کر رہا ہوں بٹ دین اٹ کڈ بی لائک جب میں اس کو امتحان کو سمجھ بھی لوں کہ ہاں یار آخرت میں اللہ رب العزت کو جواب دینا ہے تو میرا وہ امتحان کی پرسپشن کیا ہونی چاہیے سو انفارچونیٹلی جس طرح میری دنیا میں ایک اسٹوڈنٹ ہوتا ہے نا when I have been teaching for about 11 years the one thing that students really fear is exams yaar exam theek hai aur wo koi hum jaisa dada ustad ho to kehne nahi aaye fail karne hain theek
अगर उपनिषद ने जिस इम्तिहान की परसेप्शन मुझे दी है उसमें सारा का सारा सिस्टम अल्लाह ने डिजाइन ही इस तरह किया है कि मैं कामयाब हूं, लाइक दैट्स द डिफॉल्ट। शायद हमें वो नजर नहीं आता क्योंकि मैं अल्लाह के उस डिजाइन को समझने की कोशिश नहीं कर रहा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सारा का सारा डिजाइन किया इसलिए कि आई शुड सक्सीड इन दैट एग्जाम एट द एंड ऑफ द डे। और अल्लाह रब्बुल इज्जत बेशुमार कुरान की आयतों में, नबी सल्लम की अहदीस में वो जो मैसेज मुझे दे रहे हैं वो उसके अंदर अल्लाह ताला ये बार बार ये उम्मीद दिलाते हैं कि यू शुड बी रियली रियली पॉजिटिव इन योर आउटलुक टुवर्ड्स प्रेजेंटिंग योरसेल्फ टू अल्लाह रब्बुल इज्जत ऑन द डे ऑफ जजमेंट। हाँ, उसका एज एक्सपेक्ट है कि मैं जो भी कर लूं मैं इस काबिल नहीं हूं कि मैं अपने आप को अपने रब के सामने पेश करूं, बट इसका एक दूसरा एस्पेक्ट है कि मैं इस उम्मीद के साथ अपने रब के सामने पेश हूं कि मेरा रब मुझे माफ करना चाहता है। एक हदीस में आता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक शख्स होगा जिसका अल्लाह रब्बुल इज्जत इम्तिहान लेना शुरू करेंगे और वो क्रॉस क्वेश्चनिंग होगी। तो एक तरफ हदीस में ये भी आता है कि जिसके साथ अल्लाह ताला ने हिसाब का मामला, नाप तोल वाला मामला, 2+2=4 वाला हिसाब शुरू कर दिया, दैट पर्सन इज डूम्ड। हमें पता है हम किस काबिल हैं, हम अपने आप को अपने रब के सामने हिसाब के लिए पेश कर ही नहीं सकते, लेकिन अल्लाह ताला वो 1-to-1 हिसाब शुरू करते हैं और फिर उससे पूछते रहते हैं कि तुमने ये गलती भी की, तुमने ये गलती भी की, तुमने ये गलती भी की, एंड दैट पर्सन हैज टू एक्नॉलेज एवरी सिंगल मिस्टेक दैट ही डज। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत वो तमाम उसकी गलतियां, वो तमाम उसकी कमियों को गिनाने के बाद और अल्लाह ताला ये सारी क्रॉस क्वेश्चनिंग प्राइवेसी में कर रहे हैं। Nobody else knows. It's either Allah Rabbul Izzat or that person जिसके बीच में ये private conversation चल रही है। यहाँ तक कि वो बंदा realize करता है कि there is nothing that is in him that is worth it कि वो जन्नत में जाए, कि वो इस exam को pass कर ले। But Allah Rabbul Izzat उसकी किसी एक नेकी की बुनियाद पर कहेंगे कि मैंने सारी तुम्हारी जिंदगी तुम पर अपना सतारी की पर्दा रखा, ये तुमने किया बट ये किसी को नहीं पता था, तो मैंने दुनिया में तुम्हारे साथ सतारी वाला मामला किया तो मैं आखिरत भी तुम्हारे साथ सतारी वाला मामला करता हूं, मैं तुम्हें माफ कर देता। यानी कि अल्लाह रब्बुल इज्जत उस इम्तिहान में मुझे और आपको और हम में से हर एक को अल्लाह ताला ये उम्मीद देना चाहते हैं कि मेरे बंदे तू भी पास होगा। इट्स जस्ट लाइक हाउ वी लुक एट आवर रिलेशनशिप विद अल्लाह रब्बुल इज्जत। समटाइम्स आज मैं ऑफिस में बैठा हुआ था तो वहां पे एक प्रॉब्लम चल रही थी, तो मैंने अपने कलीग को समझाया कि Sometimes presenting your weakness is a solution. Like हर वक्त Mr. Perfect बनने से मसला हल नहीं होता, because जब आप Mr. Perfect बनने की कोशिश कर रहे हैं तो फिर अगला भी वो perfection expect कर रहा है, तो वो फिर गड़बड़ नहीं होती। कई दफा अपनी weakness show कर दो कि यार मुझसे नहीं मुमकिन, और कई दफा ये एहसास दूसरे को दिला देने से वो उसकी सारी expectations एकदम नीचे चली जाती है। तो don't present yourself like you're not. हमें पता है हम कितने पानी में, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत से वो वाली उम्मीद होनी बहुत जरूरी है। और नबी सल्लम ने एक्चुअली अगर आप सोचो ना कि यार अल्लाह के नबी ने 23 साल जिंदगी में ये रेवोल्यूशन कैसे ले आए, लाइक वो मक्का के लोग जिनके अंदर किसी किस्म की वो खैर का आंसर नजर ही नहीं आता, वो इतने थोड़े वक्फे में इतना रेडिकल चेंज कैसे आ गया, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत के नबी ने उस अंधेरे में उनको वो रोशनी दिखाई थी, जिनको कुछ नजर नहीं आ रहा था ना कि मुमकिन भी कैसे है। Like we are stuck in this time frame right now, जिसमें हमें हर वक्त ये conspiracy theory, ये खिलाफ वो खिलाफ, कोई फर्क नहीं पड़ता। अल्लाह के नबी ने एक एक सहाबी को वो अहमियत दी, एक एक सहाबी को वो रोशनी दिखाई जिसने उनके अंदर वो उम्मीद पैदा की कि हाँ मैं भी कर सकता। That is what the end of the day creates उमर रज़ी अल्लाह अन्हु। के नबी ने सातों सलाम फरमाते हैं कि अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो वो उमर होते। That career, Khalid ibn Walid رضی اللہ تعالیٰ عنہ, उनको किन्हें ने ग्लोबल मिलिट्री स्ट्रेटजिस्ट बनाया था, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस मोहब्बत ने, वो अमर इब्न अल-आस رضی اللہ تعالیٰ عنہ जब मुसलमान होते हैं वो कहते हैं मुझे नबी से इतनी मोहब्बत मिली, इतना प्यार मिला, इतनी तवज्जो मिली, लाइक आई फेल्ट लाइक आई एम द टॉप मैन। और खुद फरमाते हैं कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका फेवरेट सहाबी कौन है, आपका सबसे पसंदीदा कौन है, तो आपने फरमाया आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा, यानी मर्दों में क्या अबू, उनके अबा अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु, उसके बाद उमर रज़ियल्लाहु अन्हु, उन्होंने कहा मुझे समझ आ गई कि वो ये अगर मैंने जो लिस्ट शुरू कर दी है ना इसमें मैं टॉप पे नहीं हूँ, बट हिज इनिशियल फीलिंग
that what kind of affection would Nabi Rasulullah Sallam had shown to that man, कि ना सिर्फ ये कि वो ईमान में आते हैं और फिर वो ईमान उनको कहां लेके जाता है, जिसका एंड क्या है, रजी अल्लाह अन्हुम व रजू अन्हु। हमारी गड़बड़ ये है कि हम बहुत जल्दी ना उम्मीद हो जाते हैं, हम बहुत जल्दी अपने सर्कमस्टेंसेस की वजह से, एंड इफ यू लुक एट, ये नहीं है कि हर बंदे के सर्कमस्टेंसेस मुश्किल है, नहीं, अगर आप देखो तो हर बंदे की जिंदगी में कोई ना कोई मुश्किल है। अच्छा, समटाइम्स वो मुश्किल कैसी है, जिसको मैं कहता हूँ कॉस्मेटिक्स, सोशल मीडिया कॉस्मेटिक्स, लाइक्स मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहे, हाँ प्रोफाइल ग्रो कर रही है कि नहीं कर रही है, हाँ जो भी मैं अपना प्रेजेंटेशन, अपना जो कहते हैं ना वो सुर्खी लगा, कॉस्मेटिक्स लगा, अपनी ना विजन दूसरों को देना चाह रहा हूँ, वो एक्सेप्टेबल है कि नहीं मार्केट में, वो एक ये भी परेशानी है। लेकिन देर पीपल जिनको जनरल परेशानी है, हाँ किसी को माल की परेशानी है कि मैं अपने खर्चे कैसे पूरे करूंगा, मेरे बच्चे स्कूल कैसे जाएंगे, ठीक है। When we are dealing with parents, it's like amazing the kind of problems that people face, and they're really harsh. किसी का business बंद हो गया इस COVID में, किसी के बच्चे बीमार हैं, किसी के और ज़िंदगी में मसाइल चल रहे हैं, किसी की relationships में issues हैं. But all of that was still supposed to give me light, the good and the bad. अच्छा experience और बुरा experience was supposed to give me that light के Allah Rabbul Izzat designed this for me. This is the circumstances ke mera kareem Rabb, jisne khud faisla kiya ke mujhe inme rakhna hai, couldn't have been better. Acha, ye sara mindset hoga kaise? Ke chahe wo mundane issues the meri zindagi mein, ya waqai realistically I'm facing problems jo meri apni bardasht se bahir hain. तो नबी रसूलुल्लाह सल्लम की पूरी जिंदगी, जब आपको नबूवत मिलती है वहां से लेके आपकी दुनिया से विसाल तक, यू सी दैट होप इन हिम, एंड दैट होप इन हिम इज सो एम्पावरिंग कि वो सिर्फ उनकी अपनी जात के लिए नहीं, बाकी अपने इर्द गिर्द हर बंदे के लिए काफी है, हर बंदे के लिए वो पॉजिटिविज्म काफी है। द फर्स्ट इंग्रीडियंट इन दैट, वो क्या चीज थी जिसने सहाबा के इस नजर को ही बदल दिया था, वो ये था जिसे मैं कहता हूं कि You have to look into the future. एक futuristic perspective दिया था नबी सल्लम ने, जो उससे पहले शायद इतना empowering perspective किसी ने नहीं दिया था। हर अल्लाह के नबी आके अल्लाह की तौहीद बयान करते थे, अपनी नबूवत का बयान करते थे और आखिरत की बात करते थे, लेकिन जितना आखिरत का strong तसव्वुर नबी सल्लम ने दिया वो इससे पहले कभी नहीं था। इसलिए जब आप कुरान पढ़ के देखते हो, A very large chunk of it is just talking about the akhirah. हाँ, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो जन्नत मेरे बंदे मैंने तेरे लिए तैयार की है। जहां पे जहन्नुम का जिक्र भी किया तो वहां पे भी तौबा का दरवाजा खुला दिखाया कि मेरे बंदे वापस मेरी तरफ लौटा। मायूस ना हो, ना उम्मीद ना हो, लाइक फ्यूचरिस्टिक टू व्हाट एक्सटेंट, लाइक नॉट लाइक 5 days, 5 years, 50 years, इस टाइप के असल क्या है, और वहां तक देखोगे तो उम्मीद पैदा होगी, क्योंकि वहां तक देखने में फिर असबाब की कमी इररिलेवेंट है। मेरे पास असबाब है कि नहीं, ये दुनिया के अंदर इंपॉर्टेंट है। हाँ, मेरे पास मींस टू अटेन सक्सेस वो है कि नहीं, वो दुनिया में इंपॉर्टेंट है, आखिरत में असबाब का कोई लेना देना नहीं। आखिरत में उस्मान रजी अल्लाह अन्हु जैसा हो कि वो इतना दे कि नबी सल्लम तबूक में हाथों से उठाए और उसके उनकी की हुई कॉन्ट्रीब्यूशन पे इतना राजी हो कि कहें उस्मान को आज के बाद इसका कोई अमल नुकसान नहीं पहुंचा सकता, या वो अली रज़ी अल्लाह अन्हु जो सारी जिंदगी फकर और फाका में गुजारते हैं, उन दोनों की पॉसिबिलिटी एंड प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग इनटू जन्नत दैट्स इक्वल। ये अजीब दुनिया, वो दुनिया है जहां पे फर्क ही नहीं पड़ता कि क्या सबब है, नहीं है, मैं कितना काबिल हूं। ये वो दर है जिस पे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पेश की हुई इखलास वाली नेकी की उतनी कदर है जितनी निदामत के आंसुओं की कदर है। एंड समटाइम्स बिकॉज दैट्स द डिफॉल्ट, हम हैं बाय डिफॉल्ट गुनाहगार, मासूम तो हम भी हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत को शायद मेरी निदामत ज्यादा पसंद है एज कंपेयर टू इखलास वाली नेकी, जो कि बड़ा मुश्किल काम है। अपने रब के सामने ये एक्नॉलेज करना कि या अल्लाह मैं बुरा हूं, That's probably easier as compared to कि अल्लाह ये नेकी मेरी देखें कि किसी का ना ये आपके सामने पेश होने के काबिल है। That's the first thing that we need to keep in our mind.
कि अल्लाह रब्बुल इज्जत मुझे कहां तक दिखा रहे हैं कि वो हकीकी जिंदगी को देखो और वो तुम्हें उम्मीद पैदा करेगी। इसका ये मतलब नहीं है कि दुनिया का सफर कहीं रुक जाएगा, दुनिया का सफर गुजरेगा। इसलिए कि सहाबा गुजरे, सहाबा ने बिजनेस भी किया, सहाबा ने पॉलिटिक्स भी की, सहाबा ने एडमिनिस्ट्रेशन भी की, एवरी सिंगल पॉसिबल थिंग दैट यू कुड इमेजिन सहाबा ने वो नबी सल्लम की जिंदगी में भी और आपकी दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद भी करके दिखाया। लाइक सहाबा की अचीवमेंट को डिनाई करना मुमकिन ही नहीं है। लाइक यू डिनाइंग द वर्ल्ड हिस्ट्री अगर आप डिनाई कर रहे हो कि सहाबा ने क्या कुछ अचीव नहीं किया। वो व्हाट इज इट दैट उमर रज़ी अल्लाह अन्हु जिनके बारे में वो खुद ना एक दफा एक काफिला लेके चल रहे थे तो एक जगह पे रुक जाते हैं और फिर रोना शुरू हो जाते हैं। फरमाते हैं ये उमर वही है जो अपने बाप के ऊंट चराने निकलता था और वापस आके डांट खाता था कि उमर तुझे ऊंट चराने नहीं आते तो दुनिया में क्या करेगा। और आज उमर रुकता है तो उसके पीछे पूरा मुसलमानों का लश्कर रुकता है। हाँ, ये उमर वो है जो दो बड़ी सल्तनतों के अंदर खौफ पैदा करता है कि वो कांपते हैं। बट इस उमर की हकीकत क्या है कि उनका जनरल उठ के मदीना मुनव्वरा लाया जाता है तो उमर मस्जिद नबी की साइड पे ईंट पे सर रखा सो रहे हैं। तो ये उमर है, लाइक व्हाट इज इट, ये उमर अज़ीलतानो के अंदर वो फुरकान के वो सही और गलत के बीच में डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। उनकी वो उम्मीद के आखिरत के इस सौदे में सब कुछ जा रहा है तो जाता रहे। हम भी मुकाबलेबाजी करते हैं, एक उमर और अबू बकर की भी मुकाबलेबाजी थी। That is it, what should bring that sense of positivism in us. दूसरी चीज कि फिर इस सफर में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अकेला नहीं छोड़ दिया। लग जा मेरे बंदे, अब मैंने तुझे बता दिया और अब कर मेहनत। अल्लाह ताला ने क्या फरमाया कि फ़इन्ना मअल उस्र युस्रा। और अल्लाह रब्बुल इज्जत यहाँ पे अल उस्र लाइक मैं कहता एक अ बुक वर्सेस द बुक, सो द बुक इज स्पेसिफिक सम बुक दैट आई मेंशनिंग। तो जब अल्लाह रब्बुल इज्जत अल उस्र यूज कर रहे हैं तो किसी स्पेसिफिक प्रॉब्लम की बात कर रहे हैं और फिर दो दफा कहते हैं युस्र। तो अल्लाह ना फिर मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि इसका मतलब है कि दो आसानियां हर मुश्किल के साथ। एंड एक और मैं मुफस्सिर को सुन रहा था, मैं कहा मा मुश्किल के साथ आसानी जुड़ी हुई है। इट्स ऑल लाइक इन जिंदगी मुश्किल ही मुश्किल है फिर आखिरत में आसानी है। माय जर्नी इटसेल्फ हैज उस्र अटैच्ड विद द युस्र। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस दुनिया में भी मोमिन के इस माइंडसेट के लिए आसानी रखी है और आखिरत में भी आसानी रखी है। और अगर हमें ये गलत फहमी है ना कि यार हमारे सर्कमस्टेंसेस नहीं, नहीं मौके साहब आप क्या बातें कर रहे हैं, आपको मेरी मुश्किल का पता नहीं है। हाँ, आपको पता नहीं है कि मैं कितनी मुश्किल से गुजर रहा हूँ, तो मैं कहूंगा कि फिर देन गो बैक लुक एट व्हाट द सहाबा हैड टू गो थ्रू। हम में से कौन है जिसको बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु वाला बर्दाश्त करना पड़ा। हमारे लिए सबसे मुश्किल यही है कि बयान के दौरान लाइट चली गई है। हाँ, ये गर्मी हमसे थिंकिंग के अब क्या करना है। That's it. वो बिलाल तपती धूप पर लिटाया गया, वो खबाब अपने अर्थ उनको जब लिटाया गया कोयलों पर तो वो कहते हैं कि वो बर्न कर करके मेरे अपने जिस्म के लिक्विड से वो बंद होते थे। वी कैन नॉट इवन इमेजिन दैट। लेकिन उनको एक उम्मीद, एक आस के अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ ताल्लुक और वो अल्लाह के साथ कनेक्शन उनके लिए काफी था। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने गारंटी किया है कि मेरे बंदे अगर तू मेरे रास्ते पे चल रहा है फइन्ना मअल उस्रि युस्रा, फिर तेरे हर उस्र के साथ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने युस्र अटैच किया, अल्लाह ताला ने आसानी का वादा किया। एंड दैट्स द रीजन कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन का भी अजीब हाल है कि उसकी हर हालत उसके लिए फायदेमंद है, कि अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसके लिए आसानी का मामला रखा है तो वो उस पर शुक्र करे तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको उसका अजर देंगे। हाँ, और शुक्र करने वाले को क्या मिलता है तो अल्लाह फरमाते हैं लाइन शकर तुम ला अजीदन्नकुम, तुम शुक्र करो मैं तुम्हें और दूंगा। और अगर मुश्किल आए एंड एवरी सिंगल पर्सन हैज हिज ओन पैकेज ऑफ डिफिकल्टीज, ये गारंटीड है। मैं अभी इकोनॉमिक्स की क्लास पढ़ा रहा था तो मैंने कहा कि यार अपॉर्चुनिटी कॉस्ट गिवन चॉइस आई शुड मेक द बेस्ट पॉसिबल सिलेक्शन। मैंने मर्सिडीज लेनी है कि सिविक, तो इट्स अ नो ब्रेनर मर्सिडीज। मर्सिडीज के साथ कैंसर भी अटैच है तो अब बताओ नाउ इट्स अ डिफिकल्ट चॉइस। हाँ, तो हर जिस दूसरे की जिंदगी की खैर, एंड दैट्स वन ऑफ द प्रॉब्लम्स विद सोशल मीडिया। हाँ, मुझे दूसरे की अयाशी तो नजर आ रही है, मुझे दूसरे का गम नजर नहीं आ रहा। हाँ, मुझे दूसरे की जिंदगी की रंगीनी तो नजर आ रही है, मुझे उसकी जिंदगी का अंधेरा नजर नहीं आ रहा। वाई आर वी लुकिंग एट अदर्स। हर बंदे के साथ
ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दोनों अटैच्ड किए हैं, तो अल्लाह की अता पे शुक्र और अल्लाह रब्बुल इज्जत के जहां पे अल्लाह ने थोड़ा आजमाया, एंड ये गारंटीड है कि आजमाते थोड़ा हैं देते ज्यादा हैं। मेरी सेहत ज्यादा है बीमारी कम है, मेरी यूसर ज्यादा है मेरी उसर कम है, और अल्लाह रब्बुल इज्जत मेरी वक़्त से ज्यादा मुझे आजमाते नहीं है। वो बिलाल थे जो आहद पे जिंदा रह सकते थे, मैं कमजोर बंदा हूं, अल्लाह रब्बुल इज्जत ये नहीं कर सकते। That's the kind of connection we need to have with Allah Rabbul Izzat. इसीलिए नबी सलाम फरमाते थे कि हर हाल में अपने रब का शुक्र करो। आपको नेमतें मिलती थी तो तब भी आप अल्लाह का शुक्र करते थे, और अगर कोई मुश्किल आती थी तो अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल, हर हाल में रब का शुक्र है। अब सवाल पैदा होता है ये कैसे, लाइक मुश्किल आई है तो इस हाल में शुक्र कैसे? इस ये शुक्र उस मुश्किल पर नहीं है कि अल्हम्दुलिल्लाह या अल्लाह तूने मुझे आजमाया। आपने फरमाया कि ये तलब ना करो कि तुम पे मुश्किल आए, आ जाए तो सब्र करो, लेकिन ये कौन सा शुक्र है कि हर हाल में या अल्लाह आपका शुक्र है कि मेरे अल्लाह आपने ये मुश्किल भेजी और मुझे आपकी याद आई। हाँ, ऐसे भी बेशुमार हैं जो अपनी मुश्किल हर एक के सामने पेश करते हैं, अपने रब के सामने पेश नहीं करते। ये किस हाल पर शुक्र है? एंड दैट्स द माइंडसेट व्हिच विल स्टार्ट टू व्यू दीन डिफरेंटली। क्यों नमाज फर्ज की गई? आज नौजवान को समझ नहीं आती है यार, एक इतनी बड़ी टेंशन है यार, सारा दिन में स्केड्यूल पर नमाज ही पढ़ते रहे। वो मेरे मामू एक लतीफा सुनाते हैं कि एक शख्स था वो तबलीग पे निकल पड़ा, तो मस्जिद में चले गए, उन्होंने कि क्या रहे, फजर का टाइम है जी नमाज पढ़े, ये फजर की नमाज पढ़ ली। उसके बाद उन्होंने कि गश्त किया, फिर थोड़े घंटे आराम किया, उन्होंने कहा अब होगा फिर अब जोहर की नमाज पढ़े, उन्होंने कहा फिर थोड़ी देर बाद असर की पढ़े। तो जब वो इशा पढ़ लेते ना, कहते हैं वो यार बड़ा वेलियां दीन है, इन्हें सारा दिन यही करते रहना। मेरे पे कितना बड़ा करम किया था कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये सारे टूल्स दिए कि मेरे बंदे इनको इस्तेमाल कर एक्सेस करने के लिए मुझे, बिकॉज आई एम अवेलेबल फॉर यू। मेरा ये बंदा मेरे बारे में सवाल करे तो इसे को फाइन करीब, हाँ मैं कितना करीब हूँ, वो कहते हबलिल वरीद है, जगलर वेन से ज्यादा करीब है। इट्स जस्ट लाइक वी जस्ट नीड टू ओपन आवर आईज टू दिस रियलिटी। अनफॉर्चुनेटली हम वो मुसलमान हैं जिनके अंदर ईमान इतना कमजोर है कि हमें ये हकीकत नजर ही नहीं आती। वी जस्ट गोइंग थ्रू द मोशंस ऑफ लाइफ एंड एग्जैक्टली सेम एक्सपीरियंसेस जो किसी काफिर के होने चाहिए थे, जो कि अल्लाह के इनकार करने वाले के होने चाहिए थे, आज मुसलमान के भी हुई हैं। अच्छा, फिर हम सवाल पूछते हैं कि यार सहाबा और हम में क्या फर्क था, सहाबा और हम में फर्क क्या था कि मेरी जिंदगी और उनकी जिंदगी किसी डिफरेंट ट्रैक पे चल रही है। हम बेनमाजी हैं लेकिन अच्छे हैं, कुरान कभी खोल के नहीं देखा लेकिन हम अच्छे हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ मांगने की परेशानियों के अंबार हैं लेकिन हाथ उठाने की तौफीक नहीं है, हम अच्छे हैं। देखिए कैसी अच्छाई है। और ये वो चीज थी जो सहाबा की नजर को बदल देती थी, जो सहाबा के एक्सपीरियंस को बदल देती थी। नबी सलाम जैसी जिंदगी को लेके तो आए, लाइक आप जस्ट इमेजिन करो कि जिस वक्त आप पर पहली वही आती है और वरका बिन नौफल कहता है कि काश मैं उस वक्त आपकी मदद के लिए मौजूद हूं जब ये आपके मक्के वाले आपको यहां से निकाल देंगे। एंड दैट वाज लाइक समथिंग अनइमेजिनेबल फॉर नबी सलाम, क्योंकि वो सादिक अमीन थे, वो महबूब तरीन पर्सनैलिटी थे। अबू लहब और उतबा और शेबा वो कहते थे हमें तो आपसे उम्मीदें थी कि आप हमारी फ्यूचर लीडरशिप है, like you the one who's going to lead us। तूने समझ भी नहीं आई कि ये कैसे हो सकता है कि ये निकालेंगे, निकाला। बट नबी सलाम ने कभी अपनी उस पॉजिटिव आउटलुक को नहीं छोड़ा। वो जितना मर्जी टॉर्चर गुजर रहा था, दरवाजा खुला कहा जाओ एबिसिनिया पहुंचो, इस ईमान को इस को बचाने के लिए सफर करो। फिर दरवाजा खोलते हैं, फिर मदीना लेके चले जाते हैं, मक्का को छोड़ते हुए फरमाते हैं कि मैं छोड़ता कभी ना, क्योंकि आपको मक्का से मोहब्बत थी। हाँ, अल्लाह का शहर है। हाँ, आज हम सफर के लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें भी मक्का बुलाएं। अभी वो रिसेंटली हजरत में से शेयर कर रहे थे कि उन्होंने काबा के गिर्द जो बाउंड्री है वो खत्म कर दी है, लाइक यू लिटरली यू कैन टच द काबा। ये कभी सोचा भी नहीं था कि यार ये भी नेमत होगी। लास्ट उम्रा दरहार वाज 2018, उसके बाद कोविड के बाद अभी तक मुमकिन नहीं हुआ,
बट इट्स लाइक यू कुड नेवर इवन हैव थॉट ऑफ कि ये ब्लेसिंग है यार कि हम ये उसी काबा को हाथ लगा रहे हैं जिसको मेरे नबी ने सातो सलाम और सहाबा लगाया करते थे, इस मक्का को छोड़ के जाने जाते हैं और कितने उम्मीद पैदा करते हैं। लाइक ये जो हमारे जेनों में होता है ना एग्जैक्ट वैसे ही ना हर इंसान के जेन में आता है। फतह मक्का के बाद एक बड़ी मजे की बात होती है कि जब नबी सलाम फतह मक्का के बाद हुदैबिया फतह कर लेते हैं तो हुदैबिया के बाद बेशुमार माल और दौलत आती है तो नबी सलाम वो मक्का वालों में बांट देते हैं कि यार ये नए नए हैं इनको दो ताकि इनके दिल में भी मोहब्बत पैदा हो इस्लाम की, इनके लिए भी वो आसानी और वो उसका पार्ट बने। तो मदीना वाले शिकायत करते हैं कि मुश्किल में तो हम ही आते, हाँ वादे तो हमसे करवाए गए, कुर्बानियां हमने दी और अब देने की बारी आई तो मक्का वालों को दे दिया। लाइक दिस इज वेरी नेचुरल ह्यूमन फीलिंग, अरसा से कुर्बानी तो हम दे रहे थे, सारी जंगों में हमने जाने कटवाई, हाँ सब कुछ अल्लाह की राह में हमने खर्च किया तो अब देने की बारी आई तो हमें भुला दिया गया। तो नबी सलाम ने फरमाया कि तुम ये पसंद नहीं करते कि मक्का वाले माल ले जाएं और तुम अल्लाह के नबी को लेके जाओ। तो मक्का से मोहब्बत थी बट मदीना के साथ वफा थी। ये क्यों हमें भूल जाता है, यानी कि हम इस सारी जिंदगी में अपने इस एक्सपीरियंस में ये क्यों भूल जाते हैं कि नबी सलाम कौन सी जिंदगी गुजार कर कौन सी मिसाल दे के चले गए हमें। एंड दैट इज व्हाट आई शुड बी लुकिंग एट। इसीलिए आप फरमाते थे कि खैर की खबर फैलाओ, अच्छी बात को फैलाओ, पॉजिटिविज्म अपने इर्द गिर्द क्रिएट करो। आज हम भरे पड़े हैं नेगेटिविटी से, ये बंदा खराब ये बंदा खराब। एंड स्पेशली व्हेन यू लुक अराउंड किसी कॉन्वर्सेशन में, मैं कहता हूं ना कि अबर हमसे पूछे अल्लाह के नबी ने एक शख्स के बारे में फरमाया कि ये जन्नती है, एक और सहाबी रज़ियल्लाहु अन्हु थे एंड बिकॉज सहाबा दीवाने थे इसको सुनने के लिए कि हम जन्नती हों, तो जब अल्लाह के नबी ने गारंटी किया ना कि ये शख्स जन्नती है तो उन्होंने कहा मैंने इसके साथ वक्त गुजारना है। लाइक व्हाट इज इट इन हिम, ऐसी कौन सी चीज है कि जिसने ये इनको परवाना दिया कि ये जन्नती हैं। तो वो उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कैन आई स्टे द नाइट विद यू, मैं आपके साथ वक्त गुजारना चाहता हूँ, रह लें। अब वो जब उनके साथ वक्त गुजारते हैं नॉर्मल रूटीन है, लाइक सहाबा की नॉर्मल रूटीन क्या है कि नमाज पढ़ रहे हैं, तहज्जुद पढ़ रहे हैं, कुरान पढ़ रहे हैं, बीवी बच्चों के साथ वक्त गुजार रहे हैं। तो वो कहते हैं मुझे कोई स्पेशल नजर नहीं आया। लाइक जन्नत की गारंटी तो किसी अमल पे मिली होगी, वो क्या अमल था। तो जब अगले दिन जा रहे होते हैं तो वो सहाबी पूछते हैं कि आप रहे क्यों, यानी कि यू स्टेड विद मी, ना कोई कॉन्वर्सेशन की ना कोई बात की, मकसद क्या था। तो उन्होंने कहा मैंने अल्लाह के नबी से सुना था कि आप जन्नती हैं, तो मैंने वो देखना चाहा कि आपकी जिंदगी में ऐसा क्या है कि अल्लाह के नबी ने आपको ये जन्नत की बशारत दी है। तो वो फरमाते हैं कि मुझे ऐसी कोई खास चीज तो नहीं पता, लाइक आई हैव बीन एक्टिंग नॉर्मल इन टर्म्स ऑफ द सहाबाज नॉर्मल नॉट आर नॉर्मल, लेकिन एक चीज है कि मैं जब रात को सोता हूं तो मैं अपना दिल तमाम मखलूक से साफ करके सोता हूं, मुझे रात को किसी पे एतराज नहीं होता। एंड दैट्स अ वेरी बिग चैलेंज, लाइक नॉट एवरीबडी इन द वर्ल्ड बट दोज हु आर रियली क्लोज टू अस। क्या मैं अपने बारे में ये कह सकता हूं कि मैं रात को अपना दिल सबसे साफ करके सोता हूं, कि मेरा रब अगर उस दिल को चीर के देखे तो उसके अंदर किसी के लिए बगज ना हो, उसमें किसी के लिए हसद ना हो, उसमें किसी के लिए कोई बुरी फीलिंग ना हो और मैं दिल से राजी हूं। यहां पे अपने मां बाप से दिल से राजी नहीं है, अपने बहन भाइयों से दिल से राजी नहीं है। लाइक व्हाट इज इट दैट दे कुड हैव डन, बिकॉज वी हैव टू डू इट फॉर अल्लाह सेक। और जब हम सारे अपने अंदर इस माइंडसेट को पैदा नहीं करते तो फिर हमें सहाबा वाले ईमान की हलावत भी महसूस नहीं हो सकती। अम्मा खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा द रिचेस्ट लेडी इन मक्का नबी से शादी करती हैं, सब लुटा देती हैं। आज हमें जेंडर राइट्स की पड़ी हुई है, आई डोंट वांट टू गेट इनटू दैट डिबेट, बट लाइक शी इज टोटली कमिटेड टू द कॉज ऑफ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सब कुछ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, कि ये जिंदगी एक इकट्ठे गुजारने का सफर है। कभी आपको अम्मा खदीजा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिलेशनशिप के बारे में पढ़ के कभी ये गलत फहमी भी हुई है कौन ऊपर है कौन नीचे है, हाँ पैरिटी है कि नहीं है, दैट्स नॉट इवन इन द क्वेश्चन। आज हमारे दिलों में ऐसी रिलेशनशिप कहाँ है, आज हमारे इर्द गिर्द ऐसी रिलेशनशिप कहाँ पे है। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा को खुद फाकों से गुजरना पड़ता है बट वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरे साल का वो जो भी उनके लिए आप समझने स्टाइपेंड होता था वो इकट्ठा देते थे, सब अल्लाह की राह में,
सब अल्लाह की राह में, क्योंकि ट्रेनर नबी अलैहिस्सलाम थे। एक दफा आप कुछ गोश्त घर लेके आए और अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को दे दिया। फिर आप जब वापस आए तो पूछा क्या किया, तो उन्होंने कहा सब बांट दिया है, बस कुछ बाकी बचा है, यानी कि जो खाने इस्तेमाल के लिए होगा। तो आपने फरमाया कि वो जो असल में दे दिया ना, वो बच गया, क्योंकि वो चीज है कि जो अल्लाह रब्बुल इज्जत आखिरत में दिखाएंगे। ये जो हमारी दुनिया का एक्सपीरियंस है ना, एक इनकम ब्रैकेट के बाद बाकी सब तो सेविंग है ना, एक प्लॉट के बाद दूसरा, कि अगर महंगाई होगी तो क्या करूंगा। गम अच्छा है, करो, मैं मना नहीं कर रहा, बट ना मैं अपने बच्चों के फ्यूचर के लिए सेव कर रहा हूँ, मैं अपने बच्चों के फ्यूचर के लिए इन्वेस्ट कर रहा हूँ। वो असल फ्यूचर में जितनी इन्वेस्टमेंट करेंगे, एंड देयर हैज टू बी अ बैलेंस, वो अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ कनेक्शन को स्ट्रॉन्ग करेगा। उसमें क्यों नहीं हम इन्वेस्ट करते? और सहाबा की नजर में क्योंकि वो था, तो इट वॉज ईजियर फॉर देम। मुसअब इब्ने उमैर रज़ी अल्लाह अन्हु को किसने मक्का के प्रिंस से, वो मदीना में लिबास भी पूरा नहीं है, हाँ, क्योंकि गुर्बत का ये हाल था और नबी अलैहिस्सलाम की आंखों से आंसू बह रहे हैं। फरमाया कि मैंने इसको मक्का में, अब आप यूं समझ लो लाइक आज के दौर में मतलब 50 लाख का कोई लिबास पहन के फिरता हो, तो मैंने इसे मक्का में हजार हजार दिरहम का लिबास पहने देखा है और ये वो खुशबू लगाता था कि गली से गुजर गया तो खुशबू पीछे बाकी है, लेकिन आज दीन ने इसका ये हाल कर दिया है ना। हमारे लिए तो कोई इम्तिहान नहीं आया, बट हमारे अंदर वो पुर उम्मीदी है ही नहीं। कभी ये अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ हम सौदा करके देखें, अपने इस दुनिया के हालात को फेस करने के लिए सारे असबाब इख्तियार करने हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि सबब इख्तियार किए बगैर अल्लाह से कुछ एक्सपेक्ट करो, मेरे नबी अलैहिस्सलाम का ये तरीक़ेकार था ही नहीं। आपने मक्का से मदीना हिजरत करनी थी, बेस्ट गाइड ढूंढा, अपने साथ असबाब रास्ते के पूरे किए, ये नहीं कि रास्ते में छोड़ दिया। मक्का से मदीना ये था, आप रिवर्स रास्ता लेके मदीना गए ताकि अनएक्सपेक्टेड हो। मक्का वाले एक्सपेक्ट कर रहे होंगे ये उजरगाह से गए हैं, आपने रास्ता ही फर्क दिए लिया, लेकिन ये सारे असबाब का पार्ट था। लेकिन जब वो गार में बैठे और इतने करीब आ गए थे कुरैशी, तो क्या कहा कि परेशान ना हो, अल्लाह हमारे साथ है। दैट्स द बैलेंस दैट्स मिसिंग इन आवर लाइफ, एंड दैट इज व्हाट इज कॉजिंग अस टू हैव सो मच नेगेटिविटी। ये सिर्फ देखने का जाविया है, ये इस दुनिया को एक्सपीरियंस करने का तरीकेकार है जो हमें फर्क करना है। और ये वो चीज थी जो अल्लाह के नबी ने हर सहाबी के अंदर पैदा की। आज आपकी बेशुमार मैनेजमेंट थ्योरीज हैं, वो कहती हैं ना यू शुड नॉट बी फोकसिंग ऑन प्रॉब्लम्स, यू शुड बी फोकसिंग ऑन सॉल्यूशंस। मैं सारा दिन बैठा प्रॉब्लम को डिस्कस करता रहूं तो उससे क्या फर्क पड़ेगा, परेशानी और बढ़ेगी, तो सॉल्यूशन की बात करो। चैलेंजेस हैं बट उसके साथ अपॉर्चुनिटीज भी हैं। बट ये वो चीज थी जो अल्लाह के नबी ने आखिरत के पर्सपेक्टिव से सिखाई, एंड दैट विल मेक योर लाइफ मोर एंजॉयबल एज वेल। आज सारी दुनिया में फिजिकल फिटनेस, इस फिजिकल फिटनेस से ज्यादा बड़ा डिलेमा राइट नाउ इज मेंटल इलनेस, और उसकी सबसे बड़ी कॉज लाइक फिजिकल फिटनेस है ना, मेरे जैसा ना वजन अपना आइडियल साइज 75 होना चाहिए, 83 है, समझ नहीं आती कि हम कैसे करना है। हाँ, दो दिन डाइटिंग करो तो फिर एक दिन चीट होती है और फिर वापस वहीं के वहीं खड़े हैं, तो वजन नेट बढ़ रहा है, कम नहीं हो रहा, तो वो डाइट नहीं की, एक्सरसाइज नहीं की, दैट्स गोइंग टू कॉज फिजिकल इलनेस। ये मेंटल हेल्थ कहाँ से है? इट्स ऑल अबाउट माइंडसेट्स। अगर मैं मुश्किलात की बात कर रहा हूं तो मेरे नबी से ज्यादा तो मुश्किल हालात किसी पे नहीं थे। हाँ, ताइफ का गम हमें कभी हम सोच भी नहीं सकते, बट इट्स ऑल इन हियर, हाउ डू यू एक्सपीरियंस इट, हाउ डू यू गो थ्रू इट, एंड दैट्स व्हाट नबी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चेंज्ड अबाउट हिमसेल्फ एंड ही चेंज्ड अबाउट द सहाबा। मुश्किल तो वहीं पर रहेगी, लाइक मैं मुश्किल के बारे में जितना मर्जी सोच लूं, जॉब नहीं मिल रही, जॉब नहीं मिल रही, जॉब नहीं मिल रही, असबाब इख्तियार करो, that's how you solve the problem. Out of the way जाके कोशिश करो, out of the way जाके effort करो। हाँ, और ये अल्लाह से जो उम्मीद है ये कोई धोखा नहीं है कि बस बैठे अल्लाह से दुआ करते रहो कि अल्लाह ताला खुद ही कर दे, नहीं यार, काम भी करो, ठीक है, बट उम्मीद अल्लाह पे रखो कि अल्लाह आप दरवाजे खोलने वाले हैं, आपने गारंटी किया है अल्लाह कि इन्नमा अल उसर युसरा, या अल्लाह आप उसर के बाद युसर देंगे, आप मुश्किल के बाद आसानी पैदा करेंगे, या अल्लाह मैं उस आसानी को चाहता हूं जिसका आपने वादा किया, और इसको
किस नजर से मांगोगे? जब आखिरत की नजर से मांगोगे, पहले आप मेरे लिए दुनिया में आसानी पैदा करें ताकि मैं अपने आप को फ्री अप कर सकूं आपके लिए, मैं अपनी इन तमाम एफर्ट्स को आपके लिए गुजार सकूं। That is the kind of mindset that Allah Ta'ala wants from us. ये दुनिया तो गुजरनी है, वो अमीर तरीन जिनको आपको the happiest nations on earth उनकी भी गुजर रही है, और वो गरीब तरीन फाका ज्यादा जिनके हर दूसरे दिन कोई भूख से मर रहा है, कोई बीमारियों से मर रहा है, गुजर तो उनकी भी रही है। And it's like a blink of an eye for everybody. बट ये है कि एंड रिजल्ट किसका बेहतर है, एंड किसका बेहतर है, और वो नजर लेके अल्लाह ताला हमें इस दुनिया से गुजरना सिखा दें, अल्लाह ताला इस दुनिया को भी पुरसकून बना देंगे, और आखिरत तो है ही, अल्लाह ताला फरमाते हैं ईमान वालों के लिए, अमल वालों के लिए, हाँ यकीन वालों के लिए। आज कितनी बड़ी मोहताजी है कि आप सोचो कि वो सारे कुफार जिनके दिल में अल्लाह ने यह रोशनी नहीं दी तो वो अंधेरों में पिट रहे हैं, वो अंधेरों में बेचारे गुमे हुए हैं कहीं, लेकिन हमसे ज्यादा महरूम कौन होगा जिसको नबी अलैहिस्सलाम जैसी, जिस पे अल्लाह फरमाते कि मैंने तुम पे एहसान किया कि तुम्हें नबी अता किया। हाँ, हमारे पास कुरान हो, हमारे पास नबी अलैहिस्सलाम हो, और हम अपनी इस जिंदगी से मायूस हों, हमारे सामने सीरत हो, नबी अलैहिस्सलाम का वो मक्की और मदनी दौर हो, और हम मायूस हों, इतनी बड़ी महरूमी है। दुनिया में जो होना है वो तो हो ही जाना है, बट आखिरत में कितनी बड़ी हसरत होगी कि यार आई हैड दैट लाइट बट आई मिस्ड इट आउट। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें उस महरूमी से बचाए, वो जो आखिरत में आने वाला इम्तिहान है उस इम्तिहान की तैयारी के लिए वो उम्मीद दिल में रखे जैसे सहाबा के दिलों में थी, हमें वो देखने की नजर अता करें जैसे सहाबा को अता की थी। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस बात को समझने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारे दिलों में ईमान के नूर को बढ़ाएं, और अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें वो आउटलुक दे दुनिया और आखिरत की तरफ जैसा कि नबी अलैहिस्सलाम की मंशा थी, जैसे कि सहाबा को नबी अलैहिस्सलाम ने अता की। व आखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। दुआ कर लीजिए, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اے کریم آقا ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے، اے کریم آقا ہماری مشکلوں کو آسان فرما دیجئے، اے کریم آقا ہمیں ایمان کی روشنی عطا فرما دیجئے، جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھایا یا اللہ اسے سیکھنے کی توفیق عطا فرما، اسے زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ جیسا ایمان آپ نے صحابہ کو عطا فرمایا تھا، جیسا ایمان صحابہ کو عطا کیا تھا ویسا ہمیں بھی عطا فرما، جیسا عشق انہیں عطا فرمایا تھا یا اللہ ہمیں بھی عطا فرما، یا اللہ جیسی دیکھنے کی نظر ان کو کی تھی یا اللہ ہمیں بھی وہ عطا فرما، یا اللہ ہمیں بھی عمر رضی اللہ عنہ جیسا دیکھنا نصیب فرما، یا اللہ ان جیسا چلنا نصیب فرما، ان جیسی سوچ فکر عطا فرما، جیسے وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دیوانے تھے ہمیں بھی دیوانہ بنا، اے کریم آقا جیسا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دنیا میں زندگی کو گزارا یا اللہ ہمیں بھی ویسے گزارنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ اس مشکل میں آسانی والا معاملہ فرما دیجئے، یا اللہ جس کے دل میں جو تمنا ہے اسے اپنے فضل و کرم سے یا اللہ پورا کر دے، اے کریم آقا ہر وہ خیر عطا فرما دے جسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ سے مانگا، ہر اس شر سے پناہ عطا فرما دیجئے جسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پناہ مانگی، اے کریم آقا ہمیں بھی عطا فرما دیجئے، یا اللہ آپ یہ نہ دیکھیے گا کہ ہم کون ہیں جو مانگتے ہیں، اپنی جود و سخا کو دیکھیے گا، اپنے عطا کو دیکھیے گا، یا اللہ اس عطا میں سے ہمیں بھی دے دیجئے، یا اللہ ہمیں دین اور دنیا دونوں کی خیر عطا فرما دیجئے، جس طرح آپ نے قرآن میں سکھایا ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرۃ حسنتا وقنا عذاب النار، اے کریم آقا تیرے سے دنیا اور آخرت کی تمام حسنات مانگتے ہیں، اے کریم آقا تیرے سے دنیا اور آخرت کی تمام خیروں کا سوال کرتے ہیں، آپ اپنے فضل و کرم سے عطا فرما دیجئے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرۃ حسنتا وقنا عذاب النار، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، صلى الله تعالى على حبيبه خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.